तो स्टार्ट करने की। हेलो एवरीवन, हम बैठे हैं आज इंस्ट्रो गाइड के साथ और आज हम लोग जादवपुर यूनिवर्सिटी पे एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने वाले हैं। तो स्टार्ट करिए इंस्ट्रो गाइड, शुरू करते हैं बिना किसी। तो आज के আমি বাংলায় কথা বলবো, কিছু কিছু হিন্দিতে চলে আসবে, কিছু কিছু হিন্দিতে চলে আসবে, ঠিক আছে। তো আজকে আমরা যাদবপুর সম্পর্কে অনেক কমেন্ট এসেছিল যে কিভাবে অ্যাডমিশন, কি কি আছে, কি না আছে, ইঞ্জিনিয়ারিং করব, এইসব সম্পর্কে বিস্তারিত জানবো, ঠিক আছে। তো প্রথমে দেখে নেওয়া যাক, প্রথম পৃষ্ঠাই যে যাদবপুর ইউনিভার্সিটির একদম সামনের গেটের একটা ছবি দেওয়া আছে, ঠিক আছে। নাম যাদবপুর ইউনিভার্সিটি, অনেকে এটা JU নামেও পরিচিত, অনেকের কাছে এটা JU নামেও পরিচিত, ঠিক আছে। আর ইনস্টিটিউট টাইপ হলো গভর্নমেন্ট, ঠিক আছে। এটা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট ফান্ডেড না, ঠিক আছে, এটা হলো রাজ্য সরকার দ্বারা পরিচালিত হয় এটা। আর এস্টাবলিশ হয়েছে 1955 সালে, কিন্তু তার আগেও 1955 শুরু হয়েছিল, কিন্তু নাম ছিল বেঙ্গল টেকনিক্যাল ইনস্টিটিউট, ঠিক আছে। তারপরে কিছু একটা কাউন্সিলিং করে নাম এসেছিল, তারপরে সেটা আরও অ্যাডভান্স হয়ে বর্তমানে সেটা যাদবপুর ইউনিভার্সিটি নামে পরিচিত। আচ্ছা, লোকেশন হলো কলকাতায় যাদবপুরে, ঠিক আছে। এখন এটা নিয়ে অন্য একটা ভিডিও বানাবো যে কিভাবে আমরা যাদবপুর যাবো। আচ্ছা, যাদবপুরে দুটো ক্যাম্পাস আছে, একটা হলো সল্ট লেক ক্যাম্পাস, একটা হলো যাদবপুর ক্যাম্পাস। ওখান থেকে কোন জায়গা? हाँ, तो मैं ट्रांसलेट करता हूँ हिंदी। तो इंस्टीट्यूट का नाम है जादवपुर यूनिवर्सिटी, 1955 में एस्टेब्लिश हुआ था इंस्टीट्यूट, और उस वक्त इसका नाम बेंगाल टेक्निकल इंस्टीट्यूट है ना। तो बेंगाल टेक्निकल इंस्टीट्यूट था, बाद में चेंज करके जादवपुर यूनिवर्सिटी कर दिया गया इसे। और ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर ये नहीं आता, ये स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है। लोकेशन है कोलकाता वेस्ट बंगाल, स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं हम। अच्छा, কোনো একটা কলেজ কতটা ভালো সেটা দেখার জন্য আমরা প্রথমেই দেখে নিই তার র্যাঙ্কিং, ঠিক আছে। সেটা অল ওভার ইন্ডিয়া হোক বা অল ওভার ওয়ার্ল্ড, ঠিক আছে। সেখানে যদি ইউনিভার্সিটিটা র্যাঙ্কিং করে তার মানে সেটা বেস্ট, বেটার, ঠিক আছে। প্রথমে ইঞ্জিনিয়ারিং দিক থেকে বেস্ট ইনস্টিটিউটগুলো হলো IIT, দেন NIT, কিন্তু যাদবপুর অ্যাকর্ডিং টু মি বেটার দেন NIT, ঠিক আছে। আর নটটা IIT হলো বেস্ট, তারপরে আছে একটা BIT, দেন আসে IIT, ঠিক আছে। তাহলে এর র্যাঙ্কিং NIRF 10, ইঞ্জিনিয়ারিং মানে অভাবনীয়, অতুলনীয় যাকে বলে, ঠিক আছে। এত ভালো র্যাঙ্কিং হওয়ার পেছনে অনেক কারণ আছে যেগুলো আমরা পরে দেখব। আর এই র্যাঙ্কিং ইঞ্জিনিয়ারিংয়ে 10, NIRF র্যাঙ্কিং অল ওভার 13, ইউনিভার্সিটি র্যাঙ্কিং 4, মানে অল ওভার ইন্ডিয়াতে পশ্চিমবঙ্গের যাদবপুর 4 নম্বরে আছে, মানে অসাধারণ র্যাঙ্কিং। আর ইউনিভার্সিটি র্যাঙ্কিং মানে ইউনিভার্সিটিতে আরও 3টে মেন ফ্যাকাল্টি আছে, ঠিক আছে, যেটা আমরা পরে দেখবো কী ফ্যাকাল্টিস আছে। আচ্ছা, রিসেন্ট র্যাঙ্কিং হলো 19, ইউনিভার্সিটি র্যাঙ্কিং 4, NIRF র্যাঙ্কিং 10, অল ওভার 13, ঠিক আছে। ওয়ার্ল্ড র্যাঙ্কিংয়েও মজিয়ে কেটেছে যাদবপুর, ঠিক আছে। QS ওয়ার্ল্ড র্যাঙ্কিংয়ে র্যাঙ্ক এসেছে 741 থেকে 750-এর মধ্যে, মানে 1000 আন্ডার 1000 যাদবপুরের র্যাঙ্ক ওয়ার্ল্ডে ভাবা যায় এটা। সেটাও একটা স্টেট ইউনিভার্সিটি, স্টেট ফান্ডেড ইউনিভার্সিটি হয়েও এত সুন্দর একটা র্যাঙ্ক করেছে যাদবপুর, মানে কিছু বলার নেই আর কি। আর দেন আসছে ওয়ার্ল্ড র্যাঙ্কিং, 1000 থেকে 1200 মধ্যে থাকে, ঠিক আছে। QS র্যাঙ্কিংয়ে ওটা 714 হয়ে যায়। দেন এশিয়া র্যাঙ্কিংয়ে আসছে 351 থেকে 400 মধ্যে, মানে বেটার। পরে ইউনিভার্সিটি, পরে অ্যান্ড ইঞ্জিনিয়ারিং কলেজ, পরে অ্যান্ড রিসার্চ সেন্টার, অ্যান্ড ওভারঅল অ্যান্ড ইনস্টিটিউট। নেক্সট কিছু বলা যায়গা? তো ইউনিভার্সিটি জ্যাসা কি হম লোক কে ইনস্টিটিউট কা র্যাঙ্কিং হ্যায় বহুত হি আচ্ছা, টপ 10 ইঞ্জিনিয়ারিং কলেজ কে আন্ডার হি আ চুকা হ্যায় যাদবপুর ইউনিভার্সিটি। ইসসে উপর আপকে বেস জো টপ কে IITs হ্যায়, 6 IIT, 9 IIT, 9 IIT, ইসসে উপর হি হ্যায়, অর বাকি সারে IITs জো হোতে হ্যায় উসকে নিচে আতে হ্যায়। তো NIRF র্যাঙ্কিং মে ইঞ্জিনিয়ারিং মে 10th র্যাঙ্ক, অর ওভারঅল ইউনিভার্সিটি র্যাঙ্কিং মে 4th নম্বর পে আতা হ্যায় যাদবপুর ইউনিভার্সিটি। और बाकी आप बाकी सारे रैंकिंग्स यहाँ लिस्ट में देख सकते हैं, वर्ल्ड रैंकिंग नहीं तो सर्च कर लेना। अच्छा, मोड ऑफ एडमिशन की बात कर लेते हैं हम। हिंदी में नहीं बोलूंगा मैं, बंगाली में, बंगाली में, सॉरी बांग्ला में, ठीक है। तो এখানে 3টে ডিপার্টমেন্ট মেইনলি থাকে, আর্ট সায়েন্স, আর ডিপার্টমেন্ট না ফ্যাকাল্টি, আর্ট সায়েন্স আর ইঞ্জিনিয়ারিং, ঠিক আছে। তার ভেতরে আর্টস আর সায়েন্সের অ্যাডমিশনের জন্য যাদবপুর থেকে নিজস্ব একটা এন্ট্রান্স এক্সামিনেশন কন্ডাক্ট করা হয়, ঠিক আছে।
তো ওটার জন্য ওয়েবসাইট ফলো করতে হবে, ওখানেই যাবতীয় নোটিফিকেশন আসলে সেটা দেখে প্রসেস কন্টিনিউ করতে হবে। কিন্তু ইঞ্জিনিয়ারিং ডিপার্টমেন্টে অ্যাডমিশনের জন্য WBJEE হয়, মতলব ওয়েস্ট বেঙ্গল জয়েন্ট এন্ট্রান্স এক্সামিনেশন, যেটার মধ্যে আরও অন্যান্য ইঞ্জিনিয়ারিং কলেজ পড়ে, যেমন কল্যাণী হয়ে গেল, ক্যালকাটা ইউনিভার্সিটি হয়ে গেল, আর জলপাইগুড়ি ইঞ্জিনিয়ারিং কলেজ হয়ে গেল, কিন্তু যাদবপুর বেস্ট, যাদবপুর বেস্ট, ডেফিনেটলি বেস্ট, কারণও আছে অনেকগুলো। আর এর একটা ড্রব্যাক বলা যেতে পারে যে 90% হলো ডোমিসাইল স্টুডেন্টের জন্য, বাকি 10% রিজার্ভ হয় আদার স্টেটের জন্য। ঠিক আছে, তো যাদবপুর মে অ্যাডমিশন লেনে কে লিয়ে আপকো ওয়েবসাইট এক্সাম দেনা হোগা, মতলব আপ জেই মেইন ইয়া অ্যাডভান্স কে থ্রু নেই আ সকতে, ইসকা অলগ এক্সাম কন্ডাক্ট হোতা হ্যায় বেচিং ইঞ্জিনিয়ারিং ফিল্ড কে লিয়ে, আর বাকি জো আর্টস ফ্যাকাল্টি আর সায়েন্স ফ্যাকাল্টি ইসকে লিয়ে ভি অলগ এক্সামস কন্ডাক্ট হোতা হ্যায়, বাট ইঞ্জিনিয়ারিং কে লিয়ে আপকো ওয়েবসাইট কে থ্রু আনা পড়েগা। তো ওয়েবসাইট হোতা হ্যায় ইসকে লিয়ে আর অ্যাডমিশন র‍্যাঙ্ক কে হিসাব সে হোতা হ্যায়। আর এক চিজ জো পয়েন্ট করনে ওয়ালি হ্যায় কি ইয়াহা রিজার্ভেশন কোটা হ্যায়, মতলব 90% সিটস জো হ্যায় ভো বেঙ্গলি ডোমিসাইল কে লিয়ে রিজার্ভ হ্যায়, মতলব ওয়েস্ট বেঙ্গল बता दो भाई वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट के लिए, कोई नहीं समझता जादवपुर के दो फैकल्टीज के बात कर लेते हैं हम, फैकल्टीज एंड रिसर्च एक्सपर्टीज के বললামই যেটা যে আর্টস থাকে, সায়েন্স থাকে, ইঞ্জিনিয়ারিং এইটিনটে হলো মেন, তাছাড়াও দুটো আরেকটা দুটো এক্সট্রা থাকে, যেটা হলো ফ্যাকাল্টি অফ ইন্টার ডিসিপ্লিনারি স্টাডিজ, ল অ্যান্ড ম্যানেজমেন্ট, আর সেন্টার ফর স্টাডিজ। ওকে, এর মধ্যে ওই ফিজিক্যাল এডুকেশন, এডুকেশন আর এই টাইপের জিনিস থাকে। ঠিক আছে, তো তিন মেজর ডিপার্টমেন্টস হ্যায় ফ্যাকাল্টিজ, ফ্যাকাল্টি অফ আর্ট, ফ্যাকাল্টি অফ সায়েন্স অ্যান্ড ফ্যাকাল্টি অফ ইঞ্জিনিয়ারিং। ইসকে আলাদা দো অর ফ্যাকাল্টিজ হ্যায় ফ্যাকাল্টি অফ ইন্টার ডিসিপ্লিনারি স্টাডিজ, ল অ্যান্ড ম্যানেজমেন্ট, আর সেন্টার ফর স্টাডিজ। তো এ পাঁচ ডিপার্টমেন্টস হ্যায় যাদবপুর কে অন্দর। तो फैसिलिटीज आपको बहुत सारी मिलेगी, जैसा कि आपको बाकी सब कॉलेजेस में मिलता है, वो सारी फैसिलिटीज यादवपुर प्रोवाइड करता है। और एक बेनिफिट ये है कि यहाँ फीस बिल्कुल कम है, मतलब फीस बिल्कुल है ही नहीं आपका, जिसके बारे में हम बाद में डिस्कशन इसके बारे में करेंगे। तो इतनी सारी आपको फैसिलिटीज मिलेंगी, जैसा कि आप देख सकते हैं बिल्कुल नॉमिनल फीस पे। हाँ, फीस है क्या क्या है थोड़ा बहुत बता देते हैं। यहाँ पर हॉस्टल है, गेस्ट हाउस है, लाइब्रेरी है, सेंटर्स है, काउंसलिंग है, कंप्यूटर एडेड लैब्स है। इसके बाद आता है गांधी भवन ऑडिटोरियम, जहाँ पर फिर थोड़ा बहुत प्रोग्राम वगैरह होता है, ठीक है, नाटक वगैरह होता है। उसके बाद रविंद्र भवन है, एंड टेकवी बिल्डिंग का है, टेकवी बिल्डिंग भी है जहाँ पर हमारा बेसमेंट वगैरह लगता है। उसके बाद बोलने के लिए आर्टिफिशियल रॉक है, मतलब क्लाइंबिंग के लिए, माउंटेन रॉक, रॉक क्लाइंबिंग के लिए ओपन एयर थिएटर है, जहाँ पर बिगेस्ट फेस्ट होता है जादवपुर में, फेस्ट ही फेस्ट होता है बांग्लाय बोले 12 মাসে 13 পার্বণ, ঠিক আছে, যাদবপুরে রোজ পার্বণ। ঠিক আছে, তো বড় বড় অনুষ্ঠানগুলো ওপেন এয়ার থিয়েটারে করা হয় পুরো একটা স্টেডিয়ামের ভেতরে, ঠিক আছে, দারুণ জায়গা, ওখানে আলাদাই মহল চলে যায়। আচ্ছা, পদ্মপুকুর আছে, সত্যি পদ্মপুকুরকে আমি দেখেছি, ঝিলবাড়ি যেটাকে বলা হয়, আর আছে টেকনোলজি ভবন বললাম, স্পোর্টস সেন্টার আছে, ঠিক আছে, টেবিল টেনিস, লং টেনিস, তারপরে ভলিবল, ফুটবল, ক্রিকেট, ব্যাডমিন্টন, এইসব খেলার অনেক ছিল, ঠিক আছে, কনস্ট্রাকশন অফ ড্রিঙ্কিং ওয়াটার ট্যাঙ্কস, মানে পিউরিফাইড ফিল্টার্ড ওয়াটার খাওয়া যায়, সেন্টার করা আছে। আর এই और एक चीज और ऐड करना था कि दो कैंपस है हमारे, एक है जादवपुर का कैंपस, जादवपुर कैंपस, और एक है सॉल्ट लेक कैंपस। तो ये दोनों कैंपस के बीच का डिस्टेंस मुझे लगता है 8 किलोमीटर के आसपास, अराउंड 8 किलोमीटर है, और दोनों कैंपस के बीच का डिस्टेंस। और आपको बस फैसिलिटी दी जाती है, फ्री बस फैसिलिटी दोनों कैंपस के बीच में, तीन टाइम में बस जाता है, एक है मॉर्निंग में, एक है आफ्टरनून में, एक है इवनिंग में, तीनों इस कैंपस से उस कैंपस जाता है, उस कैंपस से इस कैंपस में आता है, जाके कनेक्टिविटी बरकरार है। तो ऐसा नहीं है कि हम सॉल्ट लेक कैंपस में पढ़ते हैं तो उस कैंपस में नहीं जाना पड़ता है, जाना पड़ता है स्कॉलरशिप के लिए, टेस्ट होता है तो जाना पड़ता है, मैचेस या स्पोर्ट्स वगैरह होता है तो भी जाना पड़ता है, उस कैंपस से भी लोग यहाँ पर आता है सेम वजह से। ठीक है, कौन कौन सा डिपार्टमेंट इंजीनियरिंग में है, यहाँ पर 16 डिपार्टमेंट है, 16, समझ रहे हो भाई, 16, जिसके अंदर 14 है जिसके ड्यूरेशन 4 ईयर का है, एक है फार्मेसी जिसका ड्यूरेशन 3 साल का है, और एक है आर्किटेक्चर जिसका ड्यूरेशन 5 साल का है। ठीक है, इंजीनियरिंग जो 4 साल का है उसमें आता है केमिकल इंजीनियरिंग, सिविल, कंप्यूटर साइंस, कंस्ट्रक्शन, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन, फूड टेक्नोलॉजी एंड बायोकेमिकल इंजीनियरिंग, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आता है, इंस 2 आता है, मैकेनिकल, मेटलर्जी, पावर, प्रिंटिंग, प्रोडक्शन आता है। ठीक है, और फार्मेसी 3 साल का है पूरा, और आर्किटेक्चर 5 साल का।
तो नेक्स्ट बताना चाहोगे कुछ? ठीक है बता तो दिया मैंने, तो इतने सारे डिपार्टमेंट। और एक बात और ऐड करना है कि जादवपुर में डिपार्टमेंट ज़्यादा है, साउथ के कैंपस में 5 डिपार्टमेंट्स हैं और बाकी नॉन इंजीनियरिंग के डिपार्टमेंट्स जो हैं वो जादवपुर कैंपस में। 5 डिपार्टमेंट्स में आता है आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग, बस करके पावर चाहिए, पावर इंजीनियरिंग, बिल्डिंग इंजीनियरिंग और क्या डिपार्टमेंट भूल जाना है भाई, जो कि हमारा डिपार्टमेंट। इसके बाद आते हैं फीस, एडमिशन फीस में, ठीक है, इससे अच्छा फीस स्ट्रक्चर कहीं नहीं मिलेगा भाई। ये भाई एडमिशन के बारे में हम एक बात बोलते हैं कि हम क्या लाखों के बाद एडमिशन में नहीं करते, हम लाखों के बाद एडमिशन में नहीं करते, हम लाखों के बाद करते हैं पैकेजेस में, ठीक है, कभी कभी करोड़ों में भी चला जाता है, ठीक है। तो प्रथम देखे नीचे एडमिशन फीस, इंजीनियरिंग कोर्सगुलोर জন্য 5,710 টাকা 2 বছরের জন্য, ঠিক আছে, তাহলে 4 বছরের জন্য প্রায় ওই 11,000-12,000 মধ্যে থেকে যায় সেটা, ঠিক আছে। শুধু ইনফরমেশন টেকনোলজির জন্য 30,000 টাকা বছরে, 4 বছরে করলে তাহলে 1,20,000 কাছাকাছি চলে যাচ্ছে, যেগুলো আইআইটি থেকে অনেক বেটার, ঠিক আছে, আইআইটিতে আইটি অ্যাডমিশন অনেক। আর বাকি যদি অন্য গভর্নমেন্ট বা নন গভর্নমেন্ট কলেজগুলো দেখা যায় ইঞ্জিনিয়ারিং এর জন্য, সেখানেও আইটি এখানে যাচ্ছিস তার থেকে মনে হয় ওইগুলোর বেশি, সুতরাং এখানে আইটি নিয়ে নেওয়া ভালো পাক কলেজগুলো থেকে যে টাকার জন্য এরকম। আসলে 4 বছর পরে সেই টাকাটা উঠেই যায় 1 মাসে, ঠিক আছে, আইটি ভাই ডিপার্টমেন্ট দেখতে হবে। আর যাদের TWF আছে তাদের জন্য 24,860 টাকা হবে। আচ্ছা হোস্টেল ফিজ, হোস্টেল ফিজ আমরা হোস্টেলে বসে ভিডিওটা বানাচ্ছি, ঠিক আছে, তো হোস্টেল সম্পর্কে আমাদের ধারণা খুবই বেটার। তো হোস্টেলে কি কি প্রোভাইডেড করা হয় আমি বলছি, প্রাইসটা কি বলছি, ঠিক আছে, হোস্টেলে এক বেড দেতা হ্যায়, এক টেবিল দেতা হ্যায়, ফুরকান বলনে সে মানা কিয়া কে এক খিড়কি অর এক দরওয়াজা ভি দেতা হ্যায়, ঠিক হ্যায়, অর পানি কা ইলেকট্রিসিটি কা বহুত আচ্ছা, কিয়া বলতে হবে, বহুত আচ্ছা ইন্তেজাম কিয়া গয়া হ্যায় হোস্টেল মে, ঠিক হ্যায়। যাদবপুর মে এক হল কমরা দেতা হ্যায় 4 জন এক সপ্তাহ রহনে কে লিয়ে, সিঙ্গল সিঙ্গল বেড, সিঙ্গল সিঙ্গল টেবিল और सिंगल सिंगल वन ड्रॉप भी देता है छोटा, है ना। और सॉल्ट लेक कैंपस में सिंगल रूम, सिंगल बेड, सिंगल टेबल, सिंगल वन ड्रॉप, ठीक है। प्राइस के बाद करेगा काम, तो प्राइस का बात करते हैं, प्राइस बहुत ही कम है, बहुत ही इकोनॉमिकल है कॉस्ट, मतलब हॉस्टल का एडमिशन चार्ज है वो जो फर्स्ट टाइम आपको पे करना पड़ता है वो है 3,000 जो कि मेस एडवांस होता है, तो 3,000 रुपीज़ आपको एडमिशन के टाइम में पे करना होता है। उसके बाद जो कॉस्ट आता है वो लाइक 2,000 रुपीज़ है पर मंथ हॉस्टल का, इंक्लूडिंग मेस एंड अदर फैसिलिटीज, ऑल द फैसिलिटीज। और एक फैसिलिटी जो तुम्हें नहीं बताई वो वाईफाई, बहुत स्पीड वाईफाई, बहुत ज़्यादा स्पीड है वाईफाई का, 30-40 Mbps के ऊपर चला जाता है। तो ये और फीस ज्यादा है नहीं, बस मास का चार्ज लगता है और बाकी कोई फीस नहीं। और यहाँ पर खाना मिलता है टाइम्स, ठीक है, मॉर्निंग में और नाइट में मिलता है, तो इतना सारा फैसिलिटीज कितने कम खर्च में, ठीक है। और ये हम लोग शूटिंग अपने हॉस्टल के रूम, हाँ ठीक है, ठीक है। अगर आपको होम टूर का, हॉस्टल रूम का होम टूर का वीडियो चाहिए, ठीक है, आप आते हैं असली चीज में, ठीक है, प्लेसमेंट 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 अभी मजा आएगा ना भिड़ो। इंजीनियरिंग कॉलेज मतलब आप देख के जाते हो प्लेसमेंट, यस, जिंदगी में क्या जरूरी है प्लेसमेंट, कॉलेज के बाद क्या चाहिए प्लेसमेंट, प्लेसमेंट के साथ क्या चाहिए। जादवपुर में है ना तो प्लेसमेंट मिल ही जाता है, तो पकड़ लो, अगर गर्लफ्रेंड मिलेगी कि नहीं ये डाउट है। हाँ अगर आप जादवपुर कैंपस में हो तो फिर मिल जाएगा पक्का, लेकिन नो चांस इन सॉल्ट लेक कैंपस, गर्लफ्रेंड की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखते हैं प्लेसमेंट रिपोर्ट्स भाई, देखो 90 सर 90 के ऊपर है, केमिकल सिविल कंप्यूटर साइंस का थोड़ा बहुत, ये 90 होगा शायद, ठीक है, 90 के आसपास ही है, देखो कंस्ट्रक्शन का 90 से ऊपर, इलेक्ट्रिकल 90 से ऊपर, ETC 90 से ऊपर, FTB 83, IT 95, इंस्ट्रो और मैकेनिकल का गया है 100, ठीक है, जो हमारा ब्रांच है, जो इसका ब्रांच है। इस बार भी ये 2023 का रिपोर्ट है, 2024 में भी सेम गया है 100% टेस्ट, 54 out of 54, ओके। उसके बाद मेटलर्जी, उसके बाद फार्मेसी का 27% क्यों जाता है, क्योंकि ज्यादातर लोग हायर स्टडीज चुनता है एज एन ऑप्शन आफ्टर BPharm, ओके। पावर का 94, मतलब जो भी इंजीनियरिंग ब्रांचेस है ना सबका 90 से अबव रहता है, इसलिए ओवरऑल टारगेट करीब 90 के ऊपर ही रहता है आई गेस। बाकी डिपार्टमेंट का बता दें,
तो बाकी सारे डिपार्टमेंट का बता दिया, जिसमें से 100% कितने डिपार्टमेंट्स के, दो डिपार्टमेंट्स के, इंस्ट्रूमेंटेशन इलेक्ट्रॉनिक्स हमारा डिपार्टमेंट 2023 का है ना, और ये 2023 का रिपोर्ट इस बार भी 100% गया है। ठीक है, आशा करो कि 2026 का आप अगर पढ़ाई करते हो ठीक से, ठीक है, तो प्लेसमेंट मिल जाएगा अगर आप जाते हो मीडियन एवरेज और हाईएस्ट पैकेज। ठीक है, मीडियन मतलब क्या, मीडियन मतलब कि अगर आपका मीडियन पैकेज 10 LPA है, इसका मतलब आपके क्लास के 50% स्टूडेंट्स को 10 LPA या 10 LPA से ज्यादा लगा, ये होता है, और बाकी 50% को 10 LPA से कम लगा। ठीक है, और एवरेज का मतलब है जितना LPA पैकेजेस स्टूडेंट लोगों को मिला उसका सम बाई जितना स्टूडेंट है उसका सम, ठीक है, डिवाइडेड बाई वो जो आता है वो होता है एवरेज पैकेज। ठीक है, इसलिए एवरेज पैकेज थोड़ा ज्यादा आता है, मीडियन थोड़ा कम आता है, फॉलो करना है मीडियन और एवरेज दोनों को। ठीक है, मीडियन देख लो केमिकल का भैया 7.5, सिविल का 6.5, कंप्यूटर साइंस का 17, कंप्यूटर साइंस IT और ETC ये तीनों डिपार्टमेंट इंजीनियरिंग में सबसे अच्छा जाने माने जाते हैं, सबसे ज्यादा पैकेज उठाने वाले ये तीनों ही है। ठीक है, तो जलवा है हमारा। IT का देख लो, IT का क्या है 17.79, सोच रहे हो भाई 18 के आसपास। उसके बाद ETC का देख लो 17 गया है। उसके बाद आता है हमारा इंस्ट्रू, कोई कोई इलेक्ट्रिकल भी ले लेता है, सुन लेता है पता क्या पता, गजब बेइज्जती है। इंस्ट्रू का गया है 14। अच्छा, एवरेज की बात करें तो बाकी डिपार्टमेंट्स का भी है थोड़ा देख लेना बहुत, प्रोडक्शन का 9 है, पावर का 7 है, मैकेनिकल का 7.5 है। एवरेज पैकेज की बात करेगा दुकान, एवरेज पैकेज ऑलमोस्ट मीडियम के बराबर ही रहता है। तो कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये लोग सबसे ज्यादा पैकेज देने वाले ब्रांच हैं। उसके बाद हमारा ब्रांच आता है इंस्ट्रूमेंटेशन, ज्यादा पीछे नहीं हमारा ब्रांच भी। हमारे ब्रांच का मीडियम पैकेज 14 है और एवरेज पैकेज 15.6 है। प्लेसमेंट हमारा 100% रहता है, ठीक है, जितना स्टूडेंट बैठता है हो जाता है। ओके, और हाईएस्ट पैकेज आप लोग देख सकते हैं, हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो केमिकल ने लाया है 22.75, सिविल ने 16, कंप्यूटर साइंस में 14.6.38 जो देता है अमेज़न। अमेज़न ने कंप्यूटर साइंस, आईटी, ETC और इंस्टू को सेम पैकेज दिया है, मतलब हाईएस्ट जिस बंदे ने लिया है वो अमेज़न ले, अमेज़न में गया और उसका पैकेज 46.38 है। और बाकी डिपार्टमेंट का देख सकते हो आप, कंस्ट्रक्शन का 15, फूड टेक्नोलॉजी का 13, मैकेनिकल का 22 और मेटलर्जी 20, फार्मेसी 7.70, पावर का भी 46 लगा है, ठीक है, प्रोडक्शन का 20, प्रिंटिंग का 7। ओके, तो नेक्स्ट स्लाइड में जाते हैं हम, प्लेसमेंट का बात कर लिया हमने, तो ये देख लो प्लेसमेंट का कुछ सिनेरियो जो कि न्यूज़पेपर में आया था। ये शायद 2022 का है। जादवपुर में एक बंदा, नाम भैया का नाम भी बताया, विशाक मोटल नाम था, ठीक है, बहुत वायरल हुआ था, 1.8 करोड़ का जॉब दिया था फेसबुक ने, तीनों ट्रिपल ऑफर पाया था, फेसबुक, गूगल और अमेजोन तीनों में ही लिया था, लेकिन गया था फेसबुक। ठीक है, 2022 का प्लेसमेंट था जो कि आई थिंक की बेस्ट वाला प्लेसमेंट अभी तक गैस ट्रेन है जादवपुर के। तो यहाँ टाइम की प्लेसमेंट्स भी बहुत अच्छी हुई थी 2022 में, मतलब 9 लोगों को 1 करोड़ से ऊपर का पैकेज मिला, 9 लोगों को 1 करोड़ से ऊपर का पैकेज मिला था, और 40 लोगों को मुझे लगता है 40 LPA से ऊपर का मिला। इस बार का सिनेरियो ऐसा है कि हम अपने डिपार्टमेंट के बात करें तो 54 हायर किया है सोहम करके भैया ने लिया है श्रोडिंगर में। ठीक है, टॉप कंप्यूटर्स की बात करेंगे तो वहाँ पर जिक्र होगा। उसके बाद कोर में भी बहुत अच्छा कंपनी आता है, टेक्सास इंस्ट्रूमेंटेशन का नाम आपने सुना ही होगा अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट रखते हो तो। उसमें 36 LPA से ज़्यादा पैकेज मिलता है। हमारा रिसेंट फाइनल ईयर के बैच से 5 लोगों को PI मिला है, ठीक है, जिसका LPA 36 से ऊपर। उसके बाद
उसके बाद हो गया हम लोग इंटर्न का बात कर हमारे डिपार्टमेंट एडमिशन मदद रिक्रूटर्स होने साइड में स्टार्ट कर ओके तो टॉप रिक्रूटर्स तो जादवपुर जो है हमारा टियर वन कॉलेज है तो इसमें रिक्रूटर्स की बात करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जितने भी कंपनीज आप आते हैं जानते हैं जितने भी टॉप कंपनीज है सब यहाँ आती है अल्फाबेट में अगर रखें तो ए से जेड से जो जो कंपनीज आता है सब आता है ठीक है ए से जेड और जितनी कंपनीज IITs टॉप IITs को विजिट करती हैं वो सारी कंपनीज हमारे यहाँ भी आती हैं तो ये सही है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ टॉप कंपनीज जिन्हें हमने मेंशन किया बहुत सारी कंपनीज हैं जो इस स्लाइड में मेंशन नहीं है पर वो भी आती हैं पर ये सब है टॉप कंपनी जैसे Amazon हो गया Apple हो गया Samsung Goldman Sachs Deutsche Bank और भी हाँ थोड़ा बहुत बता देते हैं अडानी आता है आदित्य बिरला आता है ठीक है एयरबस ऐसे ক্রেন আছে ক্রেন হলো ইনস্ট্রুমেন্টেশন কোম্পানি ঠিক আছে এখানে মিশে আছে ঠিক আছে কোড কোড আর অ্যানালাইটিক কোম্পানিগুলো মিশে আছে ক্রেন হলো ইনস্ট্রুমেন্টেশন থেকে নেয় ইনস্ট্রুমেন্টেশনের কোম্পানি যেহেতু তো ওটা অফার করে 16-18 দিয়ে আমাদের ডিপার্টমেন্টগুলো আমরা জানি তারপরে আছে অপটাম পার্ট প্লাস PwC হলো মাস লিমিটেড ঠিক আছে রিলায়েন্স ইন্ডাস্ট্রিজ আছে ঠিক আছে স্যামসাং আছে কার্ডার টেকনোলজি আছে কগনিজেন্ট তো হলো মাস লিমিটেড আর আছে সুপ্ত বললি আর ইনফোসিস আছে ইনফোসিস তো মাস লিমিটেড সাইমেন্স আছে সাইনঅপসিস আছে টাটা ডিজিটাল টাটা ডিজিটালও মাস লিমিটেড টেক্সাস ইনস্ট্রুমেন্টেশন বললাম আমি হাইস্ট প্যাকেজ দেয় ইলেকট্রনিক্সে ভ্যারক আছে ওয়েলস ফার্গো আছে ওয়েলস ফার্গো ভাই ইয়ে জুম করনা চাইয়ে তা ঠিক আছে ওয়েলস ফার্গো টেক্সাস কো ভি জুম করনা চাইয়ে তা ওয়েলস ফার্গো ভি 24 LPS জ্যাদা অফার করতা হ্যায় মতলব উসকে করিব ওয়েলস ফার্গো মে ভি ইস বার তিনো ভাইয়া ইয়া एक भैया एक दीदी ने गया था इंटर्नशिप पे बात कर जैसा कि अतुल बता रहा था कि 10+ भैया और हैंड दीदी का लगा है इंटर्नशिप हमारे यहाँ से हमारे डिपार्टमेंट से है ना हमारे डिपार्टमेंट से यस तो इंटर्नशिप लगते हैं अच्छे लगते हैं कंपनी जाती है पर एक जो ड्रॉबैक है ये है कि जादवपुर 2 मंथ से ज़्यादा का इंटर्नशिप पीरियड अलाउ नहीं करता और ये रूल को चेंज किया जा रहा है अभी तक अलाउ नहीं था 2 मंथ से ज़्यादा इंटर्न पीरियड पर ये रूल को मॉडिफाई करने की बात हो रही है कि 6 मंथ्स तक के इंटर्नशिप पीरियड को अलाउ करना चाहिए तो ये अगर हो जाता है तो काफ़ी अच्छा रहेगा क्योंकि कंपनीज बहुत सारी ऐसी होती हैं जो 2 मंथ्स के लिए आपको हायर नहीं करना चाहती इंटर्न पीरियड में उन्हें ज़्यादा चाहिए होता है 2 मंथ से पर ज़्यादा कोई अलाउ नहीं करता ये पर ये बात को ये रूल को अमेंड करने की बात हो रही थी कि हमें ज़्यादा इंटर्नशिप पीरियड मिले तो ये है जादवपुर यूनिवर्सिटी के बारे में अगर आपके अगर आपको किसी भी क्वेश्चन सताए तो ज़रूर कमेंट करना और सजेस्ट करना किस टाइप का आपको वीडियो चाहिए तो वी विल ट्राई टू मेक एंड सी या गुड बाय यस और कुछ बोलना चाहिए था और कुछ बोलना चाहिए था और क्या जादवपुर में आओ ना भाई जादवपुर में आ जाओ ठीक है मिलते हैं